શ્રીમદ્ ભાગવતમ કેન્ટો 6 ચેપ્ટર 2 પેજ 49 મ્રિયમાણો હરિર્નામ ગુણન પુત્રોપચારિતમ અજામિ લોપ્ય ગાદ્વામ કિમુત સદ્યા ગુણન મ્રિયમાણ મૃત્યુ કે સમય હરે નામ હરિ કા પવિત્ર નામ ગુણન ઉચ્ચારણ કરતે હુએ પુત્ર ઉપચારિતમ અપને પુત્ર કી ઓર ઇશારા કરતે અજામિલ અજામિલ અપી તક અગાત ગયા ધામ આધ્યાત્મિક જગત કિમ ઉત ક્યા કહા જા સકતા હૈ સદ્યા શ્રદ્ધા તથા પ્રેમપૂર્વક ગુણન ઉચ્ચારણ કરતે હુએ ઇસે આગે વાલે દો શ્લોક મેં તાત્પર્ય નહીં હૈ એ ખાલી પઢ લેતા હું યૈતમ પરમં ગુહ્યમ ઇતિહાસમધ્યાપહમ શૃણુયાચ્છસદ્યાયુક્તો યશ્ચ ભક્ત્યાનુકીર્તયેત ન સૈવ નરકં યાતિ નિક્ષિતો યમકિંકરૈ યદ્વાપ્યમંગલો મર્ત્યો વિષ્ણુ લોક મહિયતે ઇસકા ભાવાર્થ પ્રભુપાદ જી લિખા હૈ ચૂંકિ ઇસ અતિ ગોપનીય ઐતિહાસિક કથા મેં સારે પાપ ફલો કો નષ્ટ કરને કી શક્તિ હૈ અત જો ભી ઇસે શ્રદ્ધા તથા ભક્તિપૂર્વક સુનતા હૈ યા સુનાતા હૈ વહ નરક ભાગી નહીં હોતા ચાહે ઉસે ભૌતિક શરીર મિલા હો ઓર ચાહે વહ કિતના પાપી ક્યો ન રહા હો દરસલ યમરાજ કે આદેશો કા પાલન કરને વાલે યમદૂત ઉસે આંખ ઉઠા કર દેખને કે લિયે ભી ઉસકે પાસ નહીં જાતે અપના શરીર ત્યાગને કે બાદ વહ ભગવત ધામ લોટ જાતા હૈ જહાં ઉસકા સાદર સ્વાગત કિયા જાતા હૈ ઓર પૂજા કી જાતી હૈ યે જો શ્લોક પડા ઉસકા ભાવાર્થ યે હૈ અજામિલ ને મૃત્યુ કે સમય કષ્ટ ભોગતે હુએ ભગવાન કે પવિત્ર નામ કા ઉચ્ચારણ કિયા ઓર યદ્યપિ ઉસકા યહ ઉચ્ચારણ ઉસકે પુત્ર કી ઓર લક્ષિત થા ફિર ભી વહ ભગવત ધામ વાપસ ગયા ઇસલિયે યદિ કોઈ શ્રદ્ધાપૂર્વક તથા નિર અપરાધ ભાવ સે ભગવત નામ કા ઉચ્ચારણ કરતા હૈ તો વો ભગવાન કે પાસ લોટેગા ઇસમે કોઈ સંદેહ નહીં કહા હૈ તાત્પર્ય પ્રભુપાદજી બતાતે હૈ મૃત્યુ કે સમય મનુષ્ય નિશ્ચિત રૂપ સે મોહગ્રસ્ત હો જાતા હૈ ક્યોંકિ ઉસકે શારીરિક કાર્ય અવ્યવસ્થિત હો જાતે હૈ ઉસ સમય ભલે હી કિસી ને અપને જીવનભર ભગવાન નામ કા કીર્તન કરને કા અભ્યાસ કિયા હો કિંતુ અસ્પષ્ટ રૂપ સે હરે કૃષ્ણ મહામંત્ર કા ઉચ્ચારણ ન કર પાએ ફિર ભી એસે વ્યક્તિ કો પવિત્ર નામ કે કીર્તન કા સારા લાભ મિલતા હૈ ઇસલિયે જબ તક શરીર સ્વસ્થ હૈ ક્યો ન હમ જોર જોર સે તરા સ્વસ્પષ્ટ રૂપ સે ભગવાન નામ કા કીર્તન કરે યદિ કોઈ એસા કરતા હૈ તો સંભવ હૈ કે મૃત્યુ કે સમય ભી વહ પ્રેમ તથા શ્રદ્ધાપૂર્વક ભગવાન નામ કા ઠીક સે કીર્તન કર સકે નિષ્કર્ષ કે રૂપ મેં જે વ્યક્તિ નિરંતર ભગવાન નામ કા કીર્તન કરતા હૈ ઉસકી ભગવત ધામ વાપસી બિના કિસી સંદેશ નું સુનિશ્ચિત હૈ પ્રભુપાજીને એ તાત્પર્ય મેં ગેરંટી દે દીયા હૈ આશીર્વાદ રૂપે સબ ભક્તો કે ઉપર જો ભી મનુષ્ય ભગવાન નામ પૂરા જીવનભર અભ્યાસ કરેગા ઉસકા કોઈ ભી હાલ મેં ભલે વો પાપી હો સુદુરાચારી હો સુદુરાચારી મતલબ દુરાચારી સે ભી બઢકર સુદુરાચારી અતિ સહી દુર સુદુરાચારી જૈસે અજામિલ કા દ્રષ્ટાંત તો ભી ભગવત ધામ જાયેગા હી એ નિસંદેહ પ્રભુપાદજીને કહા હૈ ઇસલિયે હમે
श्रद्धापूर्वक उच्च स्वर से प्रेमपूर्वक भगवान के नाम का उच्चारण करना चाहिए। भगवान का नाम कोई साधारण नहीं है, ये पहले समझ लेना चाहिए। भगवान ने खुद महाप्रभु ने हमें दिया है, केवल यही 16 अक्षर मंत्र वाला हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, इति 16 अक्षर नाम नाम कलि कल्मष नाशनम नादर परत उपाय सर्व वेदेषु दृश्यते। ये 16 अक्षर वाला भगवान का नाम कलयुग का समस्त दोषों का निवारण करने वाला है, इसके सिवाय दूसरा कोई उपाय नहीं, ना तर्पत उपाय, और सब वेदों का सार है। तो हमें पूरा जीवन भर केवल यही करना चाहिए, भगवान के नाम का उच्चारण जितना भी समय मिलता है उतना समय हमें उठते बैठते खाते पीते जाते आते सोते समय सब समय भगवान का नाम का उच्चारण करने से हमारा प्रत्येक नाम की गिनती हम दूर करते हैं। यमराज के दरबार में गिनती होती है, जैसे अजामिल की नारायण नारायण जितनी बार बोला था उसकी गिनती हो रही थी। महाप्रभु इसलिए अवतरित हुए खास कलयुग के लोगों का उद्धार करने के लिए, केवल हरे नाम ही वो केवलम कलो नाश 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 गति अन्यथा, केवल भगवान के नाम के सिवा उद्धार हो ही नहीं सकता। कर्मयोग ज्ञान योग ध्यान योग कोई योग से नहीं, न साधयति माम योगो न सांख्य धर्म उद्धव न स्वाध्याय न तपस्त्यागो यथा भक्तिर्ममोचिता, केवल भगवान के नाम। भगवान खुद कहते हैं भगवान का नाम इतना पवित्र सुनिश्चित है कि भगवान धाम जाने के लिए केवल एक ही उपाय है। गीता में कोई भी शास्त्र में आप देख लो, भगवद गीता ले लो, चैतन्य चरितामृत ले लो, चैतन्य मंगल ले लो, भागवत ले लो, कोई भी ग्रंथ ले लो आप, भगवान के नाम के ऊपर ही जोर दिया गया है। भागवत में तो 18,000 श्लोक के बाद लास्ट में बताया गया है, नाम संकीर्तन से सर्व पाप प्रणाशनम प्रणाम रुख समनस्तम नमामि हरिम परम। नाम संकीर्तन जो भगवान का जो यश्य जिसका नाम संकीर्तन करने से सब पाप का निवारण हो जाता है। सर्व पाप प्रणाशनम, भगवान को एक बार नमस्कार करने मारे प्रणाम समस्त दुख नमस्त सब दुखों का निवारण हो जाता है। ऐसे भगवान हरि को हम नमस्कार करते हैं। 18,000 श्लोक लिखने के बाद सुखदेव गोस्वामी महाराज ने पूरा सार एक ही श्लोक में लिख दिया कि केवल भगवान का नाम संकीर्तन यश्य सर्व पाप प्रणाशनम। ये तो हमने 6 अध्याय के पहले 5वां कैंटो चल रहा था, 6 स्कंद के पहले 5वें कैंटो में सुखदेव गोस्वामी महाराज ने नरक यातना का वर्णन किया था। तामिष्ट अंध तामिष्ट रौरव महारौरव कुंभिपाक, ये सब जीव पापी जीव को नरक यातना भोगनी पड़ती है। परीक्षित महाराज ने ये सुना, बहुत दुख लगा कि जीवों का उद्धार जीवों का कल्याण कैसे किया जाएगा, इसलिए उसने प्रश्न किया सुखदेव गोस्वामी महाराज को। तब से 6 स्कंदों में पहला अध्याय से शुरू होता है। सुखदेव गोस्वामी महाराज पहले तो कर्मयोग ज्ञान योग ध्यान योग के बारे में कहा, तपसा ब्रह्मचर्येण समेन च दमेन च त्यागेन सत्य शौचाभ्याम यमेन नियमेन वा, ये 9 प्रकार से पाप का निवारण हो जाता है, सब पाप का क्षय हो जाता है, सब पाप जल के भस्म हो जाते हैं। अगर कोई पापी मनुष्य प्रायश्चित के रूप में तपस्या करे, ब्रह्मचर्य का पालन करे, मन का संयम करे, इंद्रियों का निगम करे, इंद्रियों को संयम रखे, सब प्रकार का त्याग भौतिक चीज का त्याग करे, सत्य वचन उच्चार करे, प्रायश्चित करे, समय न दिवे न मेरे, इसलिए 9 प्रकार से पाप जलते हैं भस्म हो जाते हैं, लेकिन पाप का बीज रह जाता है। सुखदेव गोस्वामी महाराज ने कहा सब जीव का पाप का बीज नष्ट नहीं होता, इसलिए मनुष्य फिर से पाप शुरू करता है। हम देखते हैं हमारे जीवन में भी ऐसा होता है, हम पाप करते हैं फिर से कभी अनजाने में पाप हो जाता है। अर्जुन ने भगवद गीता में कहा है अथ कहने प्रवक्ता पापम चरति पुरुष, मनुष्य की इच्छा नहीं होते हुए पाप क्यों हो जाता है, क्योंकि पाप का बीज नष्ट नहीं होता है। कितने भी पाप कर लो
लेकिन बीज जब तक नष्ट नहीं होगा तब तक फिर से पाप होता रहेगा। जैसे एक पौधा होगा, कोई कलम होगा, छोड़ होगा, उसको आप उखाड़ दोगे लेकिन उसका जो बीज रह जाएगा फिर से उगेगा। इस तरह से पाप का बीज नष्ट करना केवल भगवान नाम से होगा। सुखदेव गोस्वामी ने इसलिए अजामिल का दृष्टांत छठे कैंटो में दिया कि अजामिल इतना पापी दुराचारी था, कोई पाप जीवन भर बाकी नहीं रखा था, शास्त्र में ऐसा कोई पाप ही नहीं जो उसने नहीं किया हो, इतना पापी था। इसलिए सुखदेव गोस्वामी ने अजामिल का दृष्टांत छठे कैंटो में बताया भगवान के नाम के बारे में महत्व बताया उसने। और भगवान का नाम कौन ले सकता है, यही भगवान कहते हैं भगवद गीता में, येषाम तो अंतकतम पापम जननाम पुण्यकर्मणाम ते द्वंद्व मोह निर्मुक्ते भजते माम दृढ़वटाहा। भगवद गीता में भगवान कहते हैं, भगवान खुद कहते हैं, ये न जन्म सतय पूर्व वासुदेव समर्चित तन मुखे हरिनाम स्तन सदा भारत। भगवान कहते हैं ये न जन्म सतय पूर्व, जिन्होंने सैकड़ों जन्मों में वासुदेव भगवान का अर्चन किया हो, वासुदेव समर्चित तन मुखे हरि नामान स्तन सदा भारत, उसकी जिह्वा पे भगवान का नाम प्रकट होता है, उनकी उनको भगवान का नाम मिलता है बहुत शुक्र जी के कारण सब पापों अक्षय होने के बाद। इसलिए पाप भगवान का नाम साधारण नहीं है, मैंने इसलिए पहले बताया। भगवान का नाम अगर जिसको मिल भी गया, एक बार भी अगर हरे कृष्ण बोलेगा तो उसका अनादि जन्मों का पाप बिल्कुल जल के भस्म हो जाएगा, बीज सहित नाश हो जाएगा। एक नामा भाषे तुम्हार पाप दोष जावे, आर नाम लेते कृष्ण चरण पावे। महाप्रभु ने कहा है एक नामा भाष, जैसे यहाँ अजामिल का दृष्टांत में उनके पुत्र नारायण को बुला रहा था, फिर भी उनका उनको लेने के लिए विष्णु दूत आए। नारायण भगवान ने सोचा कि मुझे पुकार रहा है, विष्णु को भेजा उनको लेने के लिए, उसका उद्धार हो गया। इसलिए भगवान कहते हैं ये न जन्म सदय पूर्व वासुदेव समर्चित तन मुख हरि नाम स्तनिषदा भारत। भगवान का नाम इतना सुखजीवान भाग्यवान जीव के ऊपर आता है। प्रभुपाद जी जब अमेरिका गए तब बड़े हिप्पी लोग नाचते थे, कूदते थे, खाते पीते थे, लेकिन एक बार भी कोई हरे कृष्ण बोलता था तो भी प्रभुपाद जी बहुत खुश होते थे, क्योंकि जानते थे कि उसको बीज मिल गया नाम का। शास्त्र में लिखा है संकेत परिहास्यम स्तोभम हेले में नवा, अगर कोई संकेत में कहे, कोई मजाक मस्करी में करे, कोई तिरस्कार पूर्वक कहे तो भी उसका फल मिलेगा। जैसे एक बड़ी प्रज्वलित अग्नि हो और अग्नि में अगर अनजाने में कोई हाथ डालेगा अनजाने में तो भी जलेगा, कोई बच्चा हाथ डालेगा, कोई बड़ा हाथ डालेगा अनजान में तो भी जलने वाला है। इसलिए नाम का फल कभी व्यर्थ जाने वाला नहीं है। नाम एकम यस्य वाची स्मरण गतम श्रोत्र मूलम गतम वा शुद्ध व अशुद्ध वर्णम व्यवहित रहितम तारयति व सत्यम। कहते हैं एक नाम अगर मुंह से निकल जाए या स्मरण हो जाए, नाम एकम यस्य वाची स्मरण गतम, या कोई बोले, आप लोग बोलो और मेरे कान में घुस जाए, श्रोत्र मूलम गतम वा, मेरे कान के मूल में अगर घुस गया वो नाम, शुद्ध व अशुद्ध वर्णम, हरे किसी ना बोलो, हर मरा मरा बोलो, कोई भी करो, लेकिन उसका फल अवश्य है। शुद्ध अशुद्ध वर्णम डजंट मैटर, शुद्ध अशुद्ध वर्णम व्यवहित रहितम, व्यवहित रहितम मतलब तिरस्कार पूर्वक कहो, मजाक मस्करी में कहो, कोई भी हाल में कहो तो भी उसका तारयति एव सत्यम, जीव को उद्धार कर देता है एक नाम। तो आप सोचो कि जीवन भर नाम अभ्यास करने से, हरे कृष्ण महामंत्र का जप करने से हमारा मृत्यु के बाद वैकुंठ धाम जाना निश्चित है, ये प्रभुपाद जी ने लिखा है, गारंटी के साथ लिखा है। क्यों ये भी लिखा है कि शारीरिक तकलीफ होगी तो भगवान नाम ठीक से नहीं ले पाएंगे, ये भी लिखा है। ये होता है, बहुत कष्ट होता है शारीरिक, तो भगवान नाम शायद कोई याद नहीं आ सकता है। अतः कृष्ण हमारी न भय गाय इंद्रिय सेवन मुखे ही जीवारो स्वयमेव स्फुरत यद, सेवन मुखे जीवारो, पूरा जीवन भर भगवान के नाम की सेवा किया है जीवा के द्वारा,
उच्चारण करता रहता है, हरे कृष्ण महामंत्र बोलता रहता है जीवा के द्वारा, सेवन मुखे जीवारो समय में वह स्फुरत देता, उसकी जीवा पर अन्य समय में भगवान का नाम प्रभु कृपा करके स्वयं स्फुरत देता प्रकट होता है। अगर प्रकट हो गया अन्य समय में वह नाम प्रभु कृपा करके तो अंतकाले च मामे वह स्मरण मुक्त केवरम यह प्रारि स्मर भाव याद नास्त्र संशय अंतकाले भगवान नाम स्मरण करते यम यम आप स्वरण भाव तेजिंद केवरम तम तम वेरी कौंटेश्वर भाव भगवान के धाम जरा निश्चित है। इसलिए भगवान का नाम साधारण बिल्कुल नहीं समझना चाहिए और गंभीरतापूर्वक श्रद्धापूर्वक प्रेम पूर्वक लेना चाहिए। कभी कभी हम लोग देखते हैं कोई भक्त जप करते हैं तो हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे ऐसे बोलते बोलते कोई हरे खा जाता है, कोई राम खा जाता है, कोई कृष्ण खा जाता है, पूरा ठीक से बोलता नहीं, जल्दी जल्दी सोलह माला पूरा करना है फिर हम निश्चित हो जाए, फिर हमारा कोटा पूरा हो गया, थैली जप की थैली लटका दो। हमेशा अपने पास रखना है जप की थैली, हमेशा 24 आवर्स। कब मृत्यु आ जाए कोई निश्चित बात नहीं है, जब भी फ्री हो जाए आप थैली माला में हाथ जाना चाहिए, हरे कृष्ण बोल लेना चाहिए, किसी भौतिक पंचायत नहीं करनी चाहिए। इसलिए नाम का उचित फल हमको नहीं मिलता, हम गंभीरतापूर्वक प्रेम पूर्वक नहीं जपते हैं, नहीं तो जीव को तार देता है। सत्य बात है, नाम एकम विषय वाची स्मरण गतम स्वोत्रम बोलम गतम व शुद्ध व अशुद्ध वर्णम व्यवहित रहितम तार रेडी हो सत्यम, लेकिन तत्चे देह द्रविड़ जनता लो पाखंड मध्य निक्षिप्तम सात न सफल जनकम शीघ्र में वो अपविप्र, भगवान ने कहा है। इसलिए हमको उचित मात्रा में फल की प्राप्ति नहीं होती, शीघ्र में वो अपविप्र न फल जनकम शीघ्र में अपविप्र तत्चे देह द्रविड़ जनता लो पाखंड, ये छह कारण बताए भगवान ने। चर चेत मतलब दूसरी चेतना के कारण, देहात्म बुद्धि के कारण, चर चेत देह द्रविड़ पैसे की आसक्ति के कारण द्रविड़, लोभ वृत्ति के कारण जनता, कुसंग के कारण चर चेत देह द्रविड़ जनता लोभ पाखंड के कारण। हम कभी कभी नाम भी जप करते हैं पाखंड भी करते हैं, नाम साधारण है नहीं, भगवान का नाम और भगवान अभिन्न है। नाम चिंतामणि कृष्ण चैतन्य रस विग्रह नित्य मुक्त पूर्ण शुद्ध अभिन्न त्वाम नाम नामिनो, नित्य मुक्त मुक्ति देने वाला है पूर्ण शुद्ध अभिन्न त्वाम नाम नाम, भगवान का नाम भगवान से भी ज्यादा शक्तिमान है। जैसे द्वारिका में एक दृष्टांत हुआ था, एक बार भगवान की तुला हो रही थी, एक तरफ भगवान को बिठाया, एक तरफ नारद जी ने तुलसी पत्र में केवल हरे कृष्ण लिख के रखा, भगवान का वजन कम हो गया और हरे कृष्ण वाला तुलसी पत्र का वजन बढ़ गया। एक नाम के कारण भगवान का वजन कम हो गया, इसलिए नाम भगवान से भी ज़्यादा अधिक शक्तिमान है। ये कथा आप लोग जानते होंगे नारद मुनि ने कहा। इसलिए हम इतने भाग्यवान हैं हम खुद नहीं समझ सकते, जितने भी नाम जप करने वाले सबका भगवान धाम जाना निश्चित है, ये प्रभुपाद जी लिख दिया है इधर। क्योंकि भगवान के नाम किसके मुंह पे आते हैं, देवती माता कहती है कपिल भगवान को, अहो बतो स्वबचो तो गरियान यद जुहाग्रे वर्तते नाम तुभ्यम ते पुस्तपस्ते जू सस्नु आर्या ब्रह्मानु चूर्णम गुणंती ये, कहते रहे अहो बतो स्वबचो तो गरियान, अगर महापापी कुत्ता के मांस खाने वाला हो तो भी वो आश्चर्य की बात है कि वो पूजन करने योग्य, उसका पूजा करना चाहिए, क्यों कि उसकी जीवा पे भगवान का नाम आया है, यह जीवा के वर्तते नाम तुभ्यम, क्यों उसकी पूजा करनी चाहिए। ते पुस्तपस्ते जुवु सस्नु आर्या, उसने पूर्व सैकड़ों जन्म में बहुत तपस्या किया है, पुस्तपस्ते जुवु सारे यज्ञ कर चुका है, जुवु सस्नु आर्या ते वो सारे तीर्थों का भ्रमण कर चुका है, सारे नदियों में स्नान कर चुका है, सारे वेदों का अध्ययन कर चुका है, उसकी जीवा पे भगवान का नाम प्रकट होता है और वो महापापी हो तो अभी पूजा योग्य करने वाले, पूजा के योग्य है। हो बचो स्वचो तो गरियान ये जुहा के वर्तते नाम तुभ्यम,
તે પુસ્તપસ્તે જુઓ સસ્તુહાર્યા બ્રહ્માનું ચૂર્ણમ એટલે વેદો કા અધ્યયન સારે કર ચુકા હૈ ગુણંતી સારે ભગવાન કા ગુણગાન ગા ચુકા હૈ કેવલ એ 16 અક્ષર વાળા મહામંત્ર કે દ્વારા હમ સારે વેદો કા અધ્યયન ભી હો જાતા હૈ સારે ભગવાન કા ગુણગાન ભી હો જાતા હૈ ઇસલિયે ભગવાન એ કલયુગ કા લોકો કા ઉદ્ધાર કરને કે લિયે દિયા હૈ ભગવાન કા નામ મહાપ્રભુ ખુદ લાયે ઓર સબકો ઉપદેશ દિયા કી સબ સમય ભગવાન કા નામ લેના છે કી ભોજને કી સહને કી બા જાગરણે હર નિશ્ચિંત કૃષ્ણ બોલો વદને ખાયતે સુઈતે યથા તથા નામ લેતે દેશ કાલ નિયમ નાહી સર્વ સિદ્ધિ હોય કહેતે હૈ જાતે આતે ઉઠતે બેઠતે ખાતે પીડે સબ સમય હરે કૃષ્ણ બોલો દેશ કાલ નિયમ નાહી કોઈ નિયમ નહીં કભી ભી કહી ભી કોઈ ભી અવસ્થા મેં ભૂગર્ભ મેં લો જમીન પે લો હવા મેં લો આકાશ મેં લો વિમાન પ્લેન મેં લો પાણી મેં લો કોઈ ભી જગ્યા મેં લો અશુદ્ધ અવસ્થા મેં લો બાથરૂમ મેં લો સંદાસ મેં લો કંઈ ભી લો કોઈ ડઝન્ટ મેટર લેકિન ભગવાન કે નામ સબ શુદ્ધ કર દેતા હૈ ઇસલિયે ભગવાન ને ખુદ કહા હૈ કે હંમેશા જાતે આતે ઉઠતે બેસતે ભગવાન કા નામ જપ કરતે રહો ભગવાનને મહાપ્રભુ ઇસલિયે દયા કૃપાલુ હૈ કે ખુદ જીવો કા ઉદ્ધાર કરને કે લિયે ચૈતન્ય ચરિતામૃત મેં કૃષ્ણદાસ કવિરાજ ગોસ્વામી મહારાજ ને લિખા હૈ ચિરાત અદત્તમ નિજ ગુપ્ત વિત્તમ સ્વ પ્રેમ નામામૃતમ અતિ ઉદાર આ પામરમ યા વિતતાર ગૌર કૃષ્ણે જનભ્યુતમહમ પ્રપદ્યે મતલબ ચિરાત ચિરાત કા મતલબ હૈ બહુત લંબે સમય સે કિતને લંબે સમય સે સતયુગ બીત ગયા દ્વાપર યુગ બીત ગયા સતયુગ બીત ગયા ત્રેતાલોક ત્રેતાયુગ બીત ગયા દ્વાપર યુગ બીત ગયા તીનો લોક બીત જાને તક કિસીને ભગવાન કા નામ કા સંકીર્તન આંદોલન નહીં કિયા કોઈ ભી અવતાર મેં નહીં કિયા ઇતના લંબા સમય તીન યુગ બીત જાને તક ચિરાત અદત્તમ કિસીને નહીં દિયા નિજે ગુપ્ત વિત્તમ ઉનકા ખુદ કા ખજાના વિત્ત મતલબ ખજાના નિજે ગુપ્ત વિત્તમ ઉનકા ગુપ્ત ખજાના ક્યા હૈ ભગવાન કા ખજાના સ્વ પ્રેમ ઉનકા પ્રેમ ભગવાન કા કૃષ્ણ પ્રેમ નામામૃતમ અમૃત રૂપી નામ રૂપી અમૃત કા વિતરણ ઉદાર હાથ સે ક્યા જીવો કા કલ્યાણ કે લિયે આ પાવરામ યા વિતર ગૌર કોઈ ભી પાપી તાપી દુરાચારી લોભી કોઈ ભી હો ક્રોધી કામી હો સબકો આપ આમિતર ગૌર કૃષ્ણ જન્મ તો હમ પ્રપટી કૃષ્ણદાસ કવિરાજ ગોસ્વામી મહારાજ કહેતે એસે મહાન અવતાર મહાન દયાલુ અવતાર ચૈતન્ય મહાપ્રભુ કો હમ સાક્ષાંગ દંડવત પ્રણામ કરતે હૈ કે કલયુગ કે જીવો કા ઉદ્ધાર નહીં તો કેસે હોને વાલા થા કોઈ યજ્ઞ કરના ભી સંભવ નહીં હૈ કોઈ પૂરા જીવનભર વાસુદેવ કા અર્ચન કરના ભી સંભવ નહીં થા કેવલ ભગવાન કા નામ કલે દોષે નિધિ રાજ અષ્ટિય કા મહાન ગુણ કીર્તનાર્યો કૃષ્ણ સે મુક્ત સંગ પરમ વિજેત ભગવાન કા નામ કલયુગ મેં અનેક દોષો કા ભંડાર હૈ લેકિન કીર્તનાર્યો કૃષ્ણ સે એક કૃષ્ણ ભગવાન કા કીર્તન કરને માત્ર સે જીવ કો મુક્તિ પ્રાપ્ત હો જાતી ભગવત ધામ ચલા જાતા હૈ એસા ભગવાન નામ હમ ક્યું વ્યર્થ સમય ગવાયે પ્રતિ ક્ષણ શાંતિ વિરક્તિ અવશિક હાલત વિરક્તિ માન શૂન્યતા આશાબંધ સમુત્કંઠા નામ ગાને સદા રુચિ આસક્તિ તત્ હરિગુણ વ્યાખ્યાને પ્રેરિત વસિષ્ઠ સ્થલે એ નવ લક્ષણ મહાપ્રભુને બતાએ હૈ એક ક્ષણ કા ભી સદુપયોગ મનુષ્ય જીવન દુર્લભ હૈ પ્રહલાદ મહારાજને કહા હૈ કૌમળ આચર પાક બ્રહ્મ ધર્મન ભાગવતામી દુર્લભમ માનસમ જન્મ તરભ્ય અધુરમ અર્થદમ અર્થપૂર્ણ હૈ મહત્વપૂર્ણ હૈ દુર્લભ હૈ અધ્રુવ હૈ નિશ્ચિત નહીં કે બીજી વાર દૂસરી વાર મનુષ્ય જન્મ મિલેગા અધ્રુવ કોઈ ભી યોનિ મેં જાના પડેગા 84 લાખ યોનિ હૈ ઇસલિયે મહાપ્રભુ કા અવતાર ઇસલિયે હુઆ હૈ લોચનદાસ ઠાકુર કહેતે હૈ ચૈતન્ય મંગલ મેં કે જાવી ભાઈ ભાવ સિંધુ પાર ધન્ય કલયુગે ચૈતન્ય અવતાર અમાર ગૌરાંગ ખાતે આડાણ ખેડાવાઈ જળ અંધા આતુર અવધિ પાર હૈ હરિ નામે નૌકા ખાને શ્રી ગુરુ કાંડારી
સંકીર્તન કેલોયા ડુબાવો પ્રસારી. ચૈતન્ય ચૈતન્ય મંગલ મેં લિખા હૈ, કિતના અચ્છા લિખા હૈ કે જો મનુષ્ય કો એ કલયુગ પાર કરકે ભગવત ધામ જાના હૈ, એ ગૌરાંગ ઘાટ પે આ જાય, હરિનામ રૂપી નૌકા ખડી હૈ, ઉસકા ગુરુ કેપ્ટન હૈ, શ્રી ગુરુ કાંડારી ગુરુ ઉસકા કેપ્ટન હૈ, ઓર વો આપકો નૌકા દ્વારા ભગવત ધામ લે જાયેંગે, પાર કરાયેંગે, કલયુગ કો પાર કરાયેંગે. કે જાવી ભાઈ ભવ સિંધુ પાર કિસકો જાના હૈ, એ ભવ સિંધુ પાર કરના હૈ તો ધન્ય હૈ કલયુગ, બડા ધન્ય હૈ કે ચૈતન્ય મહાપ્રભુ સબ અવતાર કે સાર શિરોમણી હરે કૃષ્ણ મહામંત્ર કા જપ નામ લેકર કે આયે ઓર સબ કલયુગ કા લોગો કા ઉદ્ધાર કિયા. ઉનકે બાદ ઉનકે પરંપરા મેં છ ગોસ્વામી મહારાજ ને કિયા ઓર પ્રભુપાદજીને પૂરા દુનિયા કે કોને કોને મેં ભગવાન નામ કા કીર્તન કરવાયા, સબકો નચાયા. નાર ભક્તિ સૂત્ર મેં કહેતે હૈ યત પ્રાપ્તિ ઉપમાન સિદ્ધો ભવતી અમૃત ભવતી તૃપ્તો ભવતી. ભગવાન કા નામ જો પ્રાપ્ત કર લેતા હૈ વો સિદ્ધો ભવતી, સિદ્ધિ પ્રાપ્ત કર લેતા હૈ. કિસ કૈસી સિદ્ધિ? ભગવત ધામ જાને કી સિદ્ધિ. તૃપ્ત હો જાતા હૈ, જૈસે હમારા સોલા માલા હો જાને કે બાદ હમ કિતના પરમ શાંતિ મિલતા હૈ. તો 32 માલા કરોગે તો કિતના શાંતિ મિલેગા? સોલા માલા હો ગયા બસ, કોટા પૂરા હો ગયા. જે પ્રાપ્યોપમાન સિદ્ધો ભવતી તૃપ્તો ભવતી અમૃત ભવતી, અમર હો જાતા હૈ. નાટ ભક્તિ સૂત્ર મેં કહા નાટ મુનિને યદ જ્ઞાત્વાપમાન મત્તો ભવતી સ્તબ્ધો ભવતી આત્મારામો ભવતી. જો ભગવાન કા નામ પ્રાપ્ત કરને કે બાદ મત્ત હો જાતા. શરૂઆત મેં હમ લોગ મત્ત હોતે થે, પાગલ કી તરહ હરે કૃષ્ણ કૃષ્ણ હરે હરે, હરે રામ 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 હરે હરે. શરૂ શરૂમાં એસા મત્ત હો જાતે થે, પાગલ હો જાતે થે, જોર જોરથી બોલતે થે. અભી એસા રસ ચલા ગયા. કોઈ 25 સાલ સે, કોઈ 10 સાલ સે, કોઈ 40 સાલ સે કરતા હૈ, ધીમે ધીમે રસ કમ હો જાતા હૈ. શરૂ શરૂમાં મત્ત હો જાતા હૈ, એ રહેના ચાહીએ. એ નહીં રહેતા ઇસકા કારણ ક્યા હૈ? અનર્થ, અપરાધ. નામ કા ઉચિત ફલ નહીં મિલતા, ઉસકા મુખ્ય કારણ હૈ વૈષ્ણવ અપરાધ, જીવ અપરાધ, નામ અપરાધ ઓર સેવા અપરાધ. સેવા અપરાધ તો ભગવદ્ ગીતા કા અધ્યયન કરને સે દૂર હો જાયેગા. એક પાઠ કા અધ્યયન કરો, સેવા અપરાધ દૂર હો જાય. ઓર વૈષ્ણવ અપરાધ વૈષ્ણવ કી સેવા કરને સે દૂર હોગી. નામ અપરાધ હમ આજ તક છોડે નહીં, પહેલા અપરાધ ઓર 10મા અપરાધ તો હમ હર રોજ કરતે હૈ. ભલે આપ લોગ ના કર દો, લેકિન રાત કો સોચના કે હમ 3-4 ભક્ત ઇકઠ્ઠા હો ગયે, ભગવાન કે નામ કે પ્રચાર કરને વાલે મહાભાગવતો કી નિંદા કભી ને કભી હોઈ જાતી હૈ. ફિર હમ બોલે કે મેં નિંદા નહીં કરતા હું, લેકિન નિંદા હી હોતી હૈ. ઉનકે બારે મેં કુછ ભી નહીં બોલના જી. ઉનકી પૂર્વજન્મ કી સુકૃતિ હમ નહીં જાનતે. હાથી માતા કે જૈસા અપરાધ કહા ગયા હૈ, હરા ભરા જંગલ ભરા ભરા ગાર્ડન ઉડાડ ડાલેગા, જૈસા હમને જીતની ભક્તિ ક્યા હૈ વો સબ ઉજાડ કે નષ્ટ. બીજ નષ્ટ નહીં હોગા, લેકિન જીતની ભક્તિ લતા કા છોડ આગે બઢા હૈ વો નષ્ટ હો જાયેગા. ઇસલિયે હમે હરરોજ એ સોચના ચાહીએ કે કહીં વૈષ્ણવ અપરાધ ના હો જાય. ભગવાન કે નામ કે પ્રચાર કરને વાલે મહાભાગવત કી મહાન નામ કે પ્રચાર કરને વાલા નહીં, ભગવાન નામ ઉચ્ચારણ કરને વાલા ભી વૈષ્ણવ હૈ. એક નામ ઉચ્ચારણ કરને વાળો વૈષ્ણવ હૈ, જ્યાદા નામ ઉચ્ચારણ કરને વાલા વૈષ્ણવ તર હૈ, સુપિરિયર. ઓર જિનકો દેખ કે ભગવાન હમારા મુખ સે નિકલ જાય હરે કૃષ્ણ, કેવલ દેખને માત્ર સે નિકલ જાય હમારે મુખ સે હરે કૃષ્ણ, તો વૈષ્ણવ ઉત્તમ હૈ. આપ લોગ સબ કૃપા કરકે જો ભી મિલે ઉસકો ભગવાન કા નામ કા દાન કરો. પાત્રા પાત્ર વિચાર નહીં, નાહી સ્થાન સ્થાન, જે જહાં મિલે તહાં કર કૃષ્ણ પ્રેમ દાન. મહાપ્રભુને એ કાર્ય કિયા હૈ, કોઈ પાત્ર અપાત્ર કા વિચાર નહીં. કોઈ ભંગી હો, કોઈ ઝાડુવાલા હો, કોઈ વોચમેન હો, કોઈ બ્રાહ્મણ હો, કોઈ ક્ષત્રિય હો, કોઈ ભી હો, પાત્ર પાત્ર વિચાર નહીં. નહીં સ્થાન સ્થાન, કોઈ સ્થાન નહીં, અસ્થાન કા કોઈ વિચાર નહીં કરના. જો જહાં મિલે ઉસકો એક બાર હરે કૃષ્ણ બોલાવો, વો જીવ કા કલ્યાણ હૈ. સચ્ચી
दया ये है, सच्ची मैत्री ये है कि प्रत्येक जीव को हरे कृष्ण महान मंत्र का उपदेश दो। धारे डाको तारे को कृष्ण उपदेश, हमारा अपना गुरु है तार उपदेश, महाप्रभु ने कहा है। इसलिए हमें ये नाम इतना शांतिपूर्वक और ब्रह्म मुहूर्त में प्रेम पूर्वक लेना चाहिए, स्पष्ट रूप से 16 अक्षर बोलना चाहिए। और ये अभ्यास करेंगे तो निश्चित रूप से अंत समय में राम प्रभु कृपा करके हमारे जीवा पर प्रकट हो गए और हमें भगवत धाम ले ही जाएंगे। लेकिन अगर पाप तो एक नामा भाषे तो वह पाप तो एक नामा भाष्य अनादि जन्मों का क्षय हो जाएगा, लेकिन अपराध कभी क्षय नहीं होगा। 10वां अपराध भगवान के नाम का इतना महत्व समझते हुए भी भौतिक आसक्ति बनाए रखते हैं। हम देखते हैं ये सत्य है, नाम जप करते हैं लेकिन आसक्ति कभी छूटती नहीं। आसक्ति को छोड़ना चाहिए। मोह, प्रभुपाद जी ने 5 प्रकार की आसक्ति बताई है। सबसे पहले कहा आपने शरीर की आसक्ति है, देहात्म बुद्धि कहते हैं उसको। प्रत्येक भक्त का भी आसक्ति रहता है, मोह रहता है। शरीर को अच्छी तरह रखना है, सजाना है, ब्यूटी पार्लर में जाना है, बाल कटवाना, दाढ़ी करना है। फिर अपने फैमिली मेंबर्स की आसक्ति होती है, मेरी पत्नी, मेरा पुत्र, मेरा परिवार, मेरा माता पिता, ये सब आसक्ति रहती है, अंत समय में तकलीफ करता है। तीसरा, भौतिक संपत्ति की आसक्ति। हमारे पास जितनी बैलेंस रहती है उसमें हम आसक्त रहते हैं, रहती है। अंत समय में याद आता है इतना फिक्स डिपॉजिट पड़ा है, क्या करना है, और मेरे मरने के बाद क्या होगा मेरी संपत्ति का, इसका विचार हमको होता है अंत समय में। चौथा, भौतिक शिक्षण की आसक्ति। हम अपने पुत्री को खूब पढ़ाते हैं, भौतिक शिक्षण देते हैं, कंप्यूटर इंजीनियर बनाते हैं, ये नहीं होना चाहिए। ज्ञान कान कर्म कान केवल विषय भांड आना बोली अमृत बोले न खाए, करे रे भक्षण करे तार जन्म अध पटे जाए, भक्ति ठाकुर महाराज कहते थे। ज्ञान भौतिक शिक्षण जितना भी दोगे वो विषय में आसक्त तो हो जाएगा। पुत्र पुत्री को ज़्यादा पढ़ाना नहीं, भक्त बनाना, ये शिक्षण की आसक्ति। और 5वीं आसक्ति है पुण्य कर्म करने की आसक्ति। पुण्य कर्म भी नहीं करना है कि जो करोगे तो स्वर्ग में आटा मारना पड़ेगा, एक राउंड तो मारना ही पड़ेगा। पुण्य कर्म किया है उसका भोग तो मिलने ही वाला है, इसलिए उसका भी आसक्ति नहीं रखना चाहिए। केवल कृष्ण भावना का प्रचार करने के लिए ही अपना धन का सदुपयोग करना है, ये भक्ति कर्मों में जाएगा, ये पुण्य कर्मों में नहीं जाएगा। इसलिए हमें ये 5 प्रकार की आसक्ति से मुक्त होना चाहिए। भगवान के नाम में इतना महत्व समझते हुए भी ये आसक्ति अगर बनेगी रहेगी तो अन समय में हमको तकलीफ करेगा। और अपराध से बचना है, अनर्थ से बचना है। हमारे में श्रद्धा भी है, सब भक्तों में आरो श्रद्धा है, तो साधु संघ भी हुआ है, सबको गुरु भी मिला है, भजन क्रिया भी हो रही है, लेकिन अनर्थ निवृत्ति आज तक जाती नहीं, इसलिए हम आगे नहीं बढ़ते, रुचि में नहीं बढ़ते, निष्ठा में नहीं बढ़ते, आसक्ति में नहीं बढ़ते, प्रेम तक नहीं पहुंचते। ये जरूरी है, अनर्थ निवृत्ति बहुत जरूरी है। कौन सा अनर्थ है ये भी जान लो, नाम जप करते हैं इसलिए बताते हूँ। पहला है माधुर्य कादम्बरी में विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर महाराज ने लिखा है, सुकृतजात अनर्थ। सुकृतजात अनर्थ क्या कहते हैं, किसको कहते हैं, हम नाम जप करते करते कोई भी भोग भोगने की इच्छा करेंगे वो सुकृतजात अनर्थ है। कोई भी भोग भोगना, भोग बहुत प्रकार के हैं, ऐसे नहीं कि एक ही भोग है। कोई समझे में विदेश जाना है, कोई समझे में ये भोगना विचार करना है, कोई समझे ये करना है, कोई खाने की आसक्ति, खाने का भी भोग में आसक्त तो होते हैं लोग। अत्याह प्रयास से पजल पौनियम आग्रह जनसंघर्ष से लोलियम चम सड़ी भक्ति विनस्थिति,
भक्ति का नाश करने वाला छह लक्षण महाप्रभु ने बताया। इसलिए पहला अपराध अनर्थ है सुकृत जात अनर्थ, भौतिक नाम, भगवान का नाम जप करते करते कभी भोग, कोई भी प्रकार का भोग भोगने की इच्छा रखना नहीं, कोई चीज की प्राप्ति के लिए व्यर्थ परिश्रम करना नहीं। दूसरा दुष्कृत जात अनर्थ, दुष्कृत जात अनर्थ तो सब में थोड़ा थोड़ा है, क्या है? काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद, मत्सर, ईर्षा, द्वेष, राग, कितना प्रकार का दुष्कृत जात है। किससे बचोगे? कितनी कामना है हमारी, कभी क्रोध आ जाता है, कभी लोभ वृत्ति आ जाती है, कभी मोह हो जाता है। कुछ नहीं होगा तो एक भक्त दूसरे भक्त के ऊपर, एक गोविंददास रामदास के ऊपर द्वेष रखता है, एक दूसरे पर कभी ना कभी कोई भक्त के ऊपर द्वेष होता है, कहीं अहित हो जाता है तो उसको ध्यान में रखते हैं, उनका चिंतन चलता रहता है। ये दावाग्नि जैसा है, चेतो दर्पण मार्जन महाभाव दावाग्निर्वारपणम। चेतो दर्पण मार्जन हमारे में जमी हुई धूल भगवान का नाम साफ कर देते हैं, हमारी जन्मों की धूल मिटा देते हैं। दावाग्नि है उसको मिटाना मुश्किल है, जैसे जंगल में पेड़ों के घर्षण से आग लगती है उसको बुझाना मुश्किल हो जाता है, इसको दावाग्नि कहते हैं। वैसे हमारे हृदय में काम अग्नि, क्रोध की अग्नि, लोभ की अग्नि, मोह आसक्ति की अग्नि, द्वेष की अग्नि, द्वेष की अग्नि तो बड़ी खतरनाक है। अगर किसी के प्रति द्वेष रखोगे तो उसका चिंतन पूरा दिन भर चलेगा। ये प्रच्छन्न अग्नि है, हमको दिखाई नहीं देती है, दावाग्नि तो दिखाई देती है, उसका शमन करेंगे पानी से, लेकिन ये हृदय में जो अग्नि उत्पन्न होती है काम रूपी, द्वेष रूपी, लोभ रूपी, ये सब अग्नि का शमन केवल भगवान नाम से होगा। जितना नाम उच्च स्वर से बोलते जाओगे उसका ये सब दावाग्नि का शमन हो जाएगा। काम क्रोध लोभ मोह मद मत्सर, कभी अहंकार, ये भी आ जाता है, अहंकार भी आ जाता है, दुष्कृत जात अनर्थ। तीसरा है भक्ति जात अनर्थ और चौथा है अपराध जात अनर्थ। अपराध जात अनर्थ क्या है? जैसे नाम अपराध है, सेवा अपराध है, जीव अपराध है, वैष्णव अपराध है, ये सब अपराध से बचना चाहिए। ये अपराध जात अनर्थ है। भक्ति विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर महाराज ने लिखा है माधुरी कादंबरी में, बहुत अच्छा वर्णन है, कभी ये पुस्तक पढ़ना आप। और चौथा है भक्ति जात अनर्थ। भक्ति जात अनर्थ पहली बार मैंने जब पढ़ा तब मैं सोचा कि ये कैसा अनर्थ है, भक्ति जात, भक्ति करते करते भी अनर्थ होता है, होता है। भक्ति करते करते हमको ऐसा हो जाता है मैं बड़ा ज्ञानी हूँ, मैं बड़ा दानी हूँ, मैं बड़ा दाता हूँ, मैं बड़ा वक्ता हूँ, मैं बड़ा श्रोता हूँ, मैं बड़ा अच्छा प्रवचन करता हूँ, मैंने इतने भक्त बनाए, यहाँ करा जाए। ये भक्ति ज्यादा अनर्थ है, भक्ति भगवान का नाम जब करते करते भी अनर्थ होता है, इसलिए सब अनर्थ से बचना है, तभी हमको उचित मात्रा में फल मिलेगा, नहीं तो हम उत्तम फल नहीं मिलेगा, मध्यम फल भी नहीं मिलेगा, कनिष्ठ फल मिलता रहेगा। फल तो मिलेगा लेकिन कनिष्ठ फल मिलेगा, उसमें क्या होगा? बहु जन्म करे यदि श्रवण कीर्तन तब उतने पाए कृष्ण पटे प्रेम धन। ये अनर्थों के कारण बहु जन्म हो जाए, श्रवण कीर्तन करते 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 कृष्ण प्रेम की प्राप्ति नहीं होती। बहुत सावधान रहे, ये भक्ति मार्ग तलवार की धार जैसा है, तो सावधान लेके बहुत सावधान रह करना है, किसी का अपराध न हो जाए, कोई अनर्थ न हो जाए, कोई वैष्णव को दुख ना हो जाए, दुख नहीं पहुँचे, हमारे मन में अहंकार राग द्वेष काम क्रोध लोभ मोह मद मत्सर कुछ ना आ जाए, कि भगवान का नाम केवल। इसलिए महाप्रभु ने पांच सिद्धांत बताए, पांच सिद्धांत केवल भगवत धाम जाने के लिए बहुत ही उचित उपाय है। पहला सिद्धांत बताया है महाप्रभु ने, गुरु की शरण में जाओ, कृष्ण तत्वता गुरु कि भाई प्र कि भाई नासी सूत्र कहने नहीं, ये कृष्ण तत्व से ही गुरु हो,
कृष्ण भगवान का तत्व रूप से जानने वाला गुरु की शरण में जाओ, उनको प्रश्न पूछ के उपदेश प्राप्त करके भगवान का नाम जप कीर्तन करो, दूसरा तीसरा अर्चा विग्रह की घर में पूजा करो, क्योंकि अर्चा विग्रह की घर में पूजा करने से आपको हमेशा इसका चिंतन रहेगा, स्मरण रहेगा। भगवान को उत्थान कराना है, शयन कराना है, भोग लगाना है, स्नान कराना, अभिषेक कराना, वस्त्र पहनाना है, समय हो गया है वहाँ जाना है। ये महाप्रभु ने सिद्धांत बताए हैं, बहुत भगवद्गीता भागवतम का अध्ययन करना है और धाम में वास करना है, ये पांच सिद्धांत बताया। अगर ये सिद्धांत का पालन कोई करता है तो अवश्य भगवत धाम को प्राप्त करता ही है निश्चित रूप से। भगवत नाम के बारे में कितना महत्व बताया जाए कम है। अगर कोई सुचेन तपसा वाक्यम वच भी चित्त वृत्ति भी बुद्धि वाक्यम निपुण बल निराशा, अगर कोई बहुत बड़ा तपस्वी हो, बहुत बड़ा ज्ञानी हो, बहुत बड़ा होशियार हो, बहुत बड़ा दानी हो, कोई भी हो, बहुत बड़ा निपुण हो, बहुत बड़ा बलवान हो, लेकिन अगर भगवान का नाम नहीं लेता तो उसका जीवन हजारों शून्य जैसा है, व्यर्थ है, ब्रह्मांड परिभ्रमण करने वाला है, कल्पतक भगवान ब्रह्मा के कल्पतक परिभ्रमण करने वाला है। इसलिए भगवान का नाम जिसको मिला है वो बड़ा भाग्यवान जीव है, साधारण बात नहीं समझना, जितना हो सके उतना ज़्यादा नाम लेना चाहिए। भगवान का नाम हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। नाम का महत्व अभी शाम को 5:30 से 7 तक इस गिरीश द्विजराज प्रभु बता रहे हैं, 6-7 दिन हो गए, 8 दिन हो गए, लेकिन नाम का महत्व इतना होता है कि अनंत शेष हजारों मुख से बोलते रहते हैं फिर भी आज तक अंत नहीं आया। भगवान का गुणगान, भगवान का नाम का इतना महत्व है कि इतना ये समय कम पड़ता है, 9 बज गया और हमने देखा भगवान के यहाँ मंदिर में, वृंदावन के मंदिर में सब बाहर के सुबह में मंगला आरती में दर्शन करने आने वाले लोगों को सबको एक रूम में बिठा करके भगवान के नाम का महत्व समझाते हैं, उनको भगवान के नाम का जप माला फ्री देते हैं और वो एक माला करके जाते हैं। ये बड़ी अच्छी उत्तम सेवा है, चैतन्य महाप्रभु प्रभुपाद जी की असीम कृपा मिलेगी जो सेवा करता है उन लोगों को, कि वहाँ भगवान को यही भक्त अत्यंत प्रिय होता है जो भगवान के नाम का प्रचार करता है, अत्यंत प्रिय। न तथा में प्रियतम आत्मरिण्य शंकर न च शंकर सण न श्री न आत्मा चेथा भगवान, भगवान कहते हैं इतना प्रिय है कि ब्रह्मा भी प्रिय नहीं। न तथा में प्रियतम आत्मरिणि न आत्मयोनि ब्रह्मांड ब्रह्मा भगवान की नाभि से उत्पन्न होने वाला, न तथा प्रियतम आत्मयोनि न शंकर न च शंकर सण उसका दूसरा अवतार आविर्भाव संकर्षण भी नहीं, न धर भी प्रियतम आत्मरिण शंकर न च संकर्षण न श्री लक्ष्मी जी भी नहीं, नैव आत्मा मेरा पुत्र परिवार भी नहीं चेथा भगवान। इतना प्रियतम कौन है? भगवान के नाम का प्रचार करने वाला भक्त इतना प्रिय भगवान का होता है। इसलिए आप कृपा करके जिसको भी मिले उसको भगवान का नाम का प्रचार करो, दान दो, घर घर जाके भिक्षा मांगने के लिए महाप्रभु ने भेजा था नित्यानंद प्रभु को और हरिदास ठाकुर को, आज्ञा किया था घर घर जाकर भिक्षा मांगो, भगवान के नाम की भिक्षा करो, कुछ नहीं पैसा वैसा नहीं मांगना है, सिद्धू सामान नहीं मांगना है, केवल भगवान का नाम बोलो, हरे कृष्ण बोलो, हरे कृष्ण बोलो, हरे कृष्ण बोलो, ऐसा बोलते जाओ, जो भी मिले उसको हरे कृष्ण बुलाओ, क्योंकि ये नाम ही केवल भगवत धाम जाने के लिए जीव के लिए पर्याप्त मात्रा में प्रभुपाद जी ने लिख दिया है पूरी गारंटी के साथ कि नाम जप करने वाला अभ्यास करने वाला पूरा जीवन भर अगर करेगा तो उन समय के बाद वैकुंठ धाम जाना सुनिश्चित है, इसमें शंका करना नहीं, देयर इज नो डाउट एट ऑल। श्रील प्रभुपाद की, हरिनाम प्रभु की।